हेलो गाइस, आज हम लोग जाने वाले शमशान घाट के आपको मैं दिखाऊंगा भूते। आपको मैं भूते की आवाज़ सुनाऊंगा आप लोगों को। चलिए चलते हैं, हम लोग जाते हैं। हम लोग 3 लोग यहाँ पर। टार्च हमारी है, टार्च की नज़र देखो कहाँ तक की जाती है, ये देखो। और चलिए शुरू करते हैं। हमारे वीडियो शुरू होने से पहले हमारे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए यार, यहाँ पर देख लीजिए खड़ंजा भी शुरू हो रहा है हमारा खड़ंजा। ठीक है, इसको पार करके आपको मैं दिखाऊंगा शमशान घाट, उसके अंदर की आत्माएं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। चलो भाई, आप लोगों को डर तो नहीं भाई? नहीं भाई, नहीं डर है। नहीं, हिम्मत लगा के चलना है, ठीक है भाई। और ये हमारा भाई कैमरामैन है। तो यार, चैनल पे नए हो तो हमारे वारिस भाई का चैनल सब्सक्राइब कर देना और बगल में घंटा बन के आएगा, घंटे को दबाओ ताकि नोटिफिकेशन पाओ। तो यार जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और ताकि नोटिफिकेशन पाओ। बहुत ही अच्छी वीडियो अपलोड करता है। तो यार वीडियो आ जाएगी एक आध दिन में। तो भाई हमारे वारिस भाई कुछ बोल रहे हैं। भाई कुछ आवाज़ें आ रही हैं भूत की। अरे भाई वाह, वो देखो हमारे भाई टॉर्च लगा रहे हैं। जूम करके आपको जूम करके दिखाते हैं। तो वहाँ पर हमको कुछ दिखा, पेड़ पर कुछ दिखा हमें भाई। तो भाई मैं भी तो भाग रहा हूँ यार। भाई भाई हमारे भाई को कोई मार रहा है। अरे भाई देख सकते हैं हमारे भाई को। भाई आपको बता रहे थे हम लोग तो हमारे वारिस भाई के हाथ में टॉर्च भी है यार। अरे भाई गिर गया फिर से भाई। मेरा भाई का चप्पल छूट गया है यार। देख सकते हैं, तो देख सकते हैं यार माटी वाटी सब देखो। आपको दिखाते हैं। यहाँ पर हम लोगों को कुछ शक हो रहा है। यहाँ पर कोई तो कोई ना है, ये सब कैसा काम कर रहा है। अब ये नहीं कौन है। तो हमारे इमामुल भाई कुछ कहना चाहते हैं। तो यार बहुत ही चोट लग गई। इसको कहीं खींच रहा था कोई, पता नहीं यार कौन था यार। यहाँ पर जूम करके आपको दिखाते हैं। कोई भी नहीं दिख रहा है यार। आवाज नहीं है भाई। तो कैमरामैन तो मुझे नहीं डर लग रहा है यार। अरे भाई मुझे भी लग रहा है डर यार। मेरी बार डंडा अंडा भी मरता है। तो हमारे मिराज भाई अब बताएंगे आप इनको कैसा फील आ रहा था वहाँ पर। बताएं भाई कैसा फील आया भाई। बता रहे हैं हमारा गला मतलब दब गया था। गला दाब दिया, पीछे खींचते और यहाँ पर माटी भी ग्लव से देखिए लगी है। देखो तुमको क्या है, ठीक है ना? अरे भाई इसके ऊपर तो नहीं आ गया भाई, मैं दूर रहता हूँ यार। भाई इसकी आंखें देख सकते हो आप। इसकी आंखें देख सकते हो आप। भाई देखो फिर बदल गया। तुमको क्या हुआ था यार? पता नहीं भाई, एकदम से हम क्या कर रहे थे? पटक दिया तुमने। अरे हमने कहाँ पटका थे भाई? अबे तो हम साथ में थे आप लोगों के। तो ठीक है ना? ठीक है, अभी तो शमशान देख इसकी आंखें देखो भाई। इसकी आंखें भी लाल हो रही थी धीरे धीरे। क्या हो जाता है यार? भाई पता नहीं, गाड़ी चलो भाई। नहीं अबे तो सारी सच्चाई आपको मैं बता के रहूँगा, ठीक है? इसके बाद दिखाऊंगा आपको क्या हो रहा है। पर हमारे भाई के ऊपर 2 लोग कर चुके हमला। ये पहला छोटा था, इसको भी खींच के ले गया था खेत में, और ये हमारे भाई के ऊपर कुछ हो रहा है।
आपको मैं दिखाऊंगा। भगवान मुझे बचा लिया, थैंक गॉड। भाई क्या हो रहा भाई चुप रहा है। भाई चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। है? भाई हिम्मत नहीं मारे सब मार के रहेंगे कौन सा जो जो यार घायल हो चुका थोड़ा सा पीछे रहो ना, तुम यार पीछे रहो, तुमको भी कुछ हो रहा है। इधर आओ, तुम इधर आओ। आज तो मैं देख लूंगा साले को। कौन है? 2-3 दिन से ऐसी घटनाएं हो रही भाई। चलिए अब अरे भाई देखो कैमरे पे हाथ मार रहा है भाई। अरे भाई क्या भाई यहाँ से चलो, यहाँ से वापस। इससे ऐसा कुछ हो तो गाइस आप देख सकते हैं हमारे पास के घर हैं, यहाँ पर देख सकते हैं।